करने जा रहा हूँ पैरासीटामोल फास्ट रिलीफ क्रोसिन टैबलेट के बारे में। दोस्तों, अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, लगे हाथ बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको नए नए वीडियो अपडेट्स मिलते रहें। तो दोस्तों, ये क्रोसिन टैबलेट जो है इसमें 20 टैबलेट स्टिक में आता है। दोस्तों, इसमें 20 टैबलेट आता है। और कंपनी की बात करें तो दोस्तों ये GSK कंपनी का ये दवाई है दोस्तों। तो दोस्तों, ये मैन्युफैक्चरिंग डेट की बात करें तो दोस्तों ये 2022 में इसका ख़त्म है, इसका एक्सपायरी डेट ख़त्म होता है और ये 2020 में इसका मैन्युफैक्चरिंग डेट है दोस्तों। तो दोस्तों, इसमें 2 साल का डिफरेंस रहता है एक्सपायरी डेट के। तो दोस्तों, ये जो है क्रोसिन बहुत अच्छा टैबलेट है दोस्तों। जैसे कि सर्दी, खांसी, बुखार, जुखाम, यहाँ दर्द, हल्का फुल्का चोट लगा हो या जोड़ों की दर्द है, तो दोस्तों ये सभी दर्दों में बहुत अच्छा काम करता है दोस्तों। माथा दर्द में भी काम करता है दोस्तों। हल्का फुल्का सर्दी है, खांसी है, जुखाम है, उल्टी होता हो तो दोस्तों इसमें बेहतर काम करता है। ये क्रोसिन टैबलेट है दोस्तों, ये बेहद करके बुखार को जल्द से जल्द ख़त्म करता है दोस्तों। तो अगर हमारे चैनल पे आप अगर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो दोस्तों, ये दवाई जो है आप देख सकते हैं, इसको यूज करने से पहले अपने नज़दीकी डॉक्टर से ज़रूर सलाह ले लें ताकि आपको कोई तरह की दिक्कत और परेशानी ना हो दोस्तों। तो ये दवाई जो है दोस्तों पेट दर्द छोड़ के सभी दर्द में बेहतर काम करता है दोस्तों। तो आप ये सियाने आदमी के लिए 1 टैबलेट सुबह, 1 टैबलेट शाम की डोज है। और बच्चे को 5 साल से ऊपर के बच्चे को हाफ टैबलेट का डोज है। तो दोस्तों, अपने हिसाब से डॉक्टर की सलाह लेकर के इसको यूज करा सकते हैं या कर सकते हैं। तो थैंक यू, मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। धन्यवाद।